अस्सलाम वालेकुम। एक कमेंट आया था कि कोस्टर राइस के मेल और फीमेल के बारे में कुछ बताएं। मेल घोंसला बनाता है, घोंसला बनाने के बाद फीमेल घोंसले अंडों के ऊपर बैठता है। फिर यहाँ अंडों के ऊपर जो मेल है इन्हें ऐसे कीड़ा खिलाता है। फिर इसके बाद इनके बच्चे 15 दिन बाद निकलते हैं अंडों में से, तो उस टाइम ये दोनों इन्हें कीड़े खिलाते हैं और इन्हें गर्मी से बचाने के लिए इनके ऊपर बैठते हैं। चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक। अभी देख रहे हैं यहाँ ये अपने बच्चों को कुछ चींटियाँ इधर इनके घोंसले में आए थे, ये उन्हें निकाल रहा है और यहाँ से भगा रहा है। इन्हें चींटियाँ नुकसान पहुँचा